ये आवाज़ कर रहा है ना सर। पानी में होगा। यहाँ खड़ा कर रहे सर, पकड़। इसमें दिक्कत ये है, गरारी जाम चल रही है। बैंड एक्सचेंज करो इसकी, इस पर रेगमाल मार ठीक से। गरारी इसमें बिल्कुल फ्री चलनी चाहिए ऐसे। ठीक है, लॉक लगा। हाँ चक्कर मुतलू में तेरा कोई पता? अरे चाबी